तो गाइज कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगा कि जैसे आप किसी का स्टोरी देखते हैं मान लीजिए, तो और वो क्या होता है कि उसका ऑडियो नहीं सुनाई देता। भाई कौन सा म्यूजिक लगाया है, कोई या वीडियो डाला है कि भाई क्या बोल रहा है तो इस तरह का जो है ना भाई साहब, कभी कभार वीडियो का ऑडियो नहीं सुनाई देता है, स्टोरी लगा तो उसमें ऑडियो नहीं सुनाई देता। तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है कि इसका जानकारी मैं आपको दूंगा। तो देखिए बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये छोटी सी प्रॉब्लम है। मान लीजिए किसी का भी अगर आप ऑडियो देखते हैं, मान लीजिए इसका वीडियो देखते हैं, इसमें ऑडियो लगा हुआ है बट आपको सुनाई नहीं दे रहा, तो ये कैसे सुनना है। तो आज मैं आपको बताऊंगा। तो आपको करना कुछ नहीं, सबसे पहले वीडियो को लास्ट तक देखना होगा बिना स्किप किए हुए। देखिए मैं हर एक स्टेप बताऊंगा, A to Z स्टेप बताऊंगा। ये छोटी छोटी प्रॉब्लम है बट आपको सीखना जरूरी है भाई। मैं बताता हूँ आपके लिए भाई साहब। मेरा वीडियो आने में लेट हो जाता है बट इन्फॉर्मेशन आपके लिए सटीक लेके आता हूँ। तो देखो भाई क्या होता है कि अभी मान लीजिए मेरे पास फेसबुक है, तो सबसे पहले आपको चेक करना होता है कि भाई आपका फेसबुक अपडेट है या नहीं है। बोलेंगे भाई मैं ये सब चीज़ कर चुका हूँ। भाई मैं जो बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप आप लोग सबसे पहले वो फॉलो करते हुए चलेंगे, क्योंकि जो भी दिखाएंगे लाइव दिखाएंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा। तो मान लीजिए ये फेसबुक है, आप इसको अपडेट कर लेंगे, अपडेट है या नहीं देख लेंगे। मेरा अपडेट नहीं है तो इसलिए हो सकता है ऑडियो मेरा नहीं सुनाई दे रहा हुआ, क्योंकि ये प्रॉब्लम जैसे ही आया तो एक भाई ने भी कमेंट किया था कुछ दिन पहले, तो मैंने सोचा कि वीडियो बना दूँ। तो ये प्रॉब्लम अभी देखने को मिल गया। तो अब देखो मैं अपडेट कर दिया हूँ। हो सकता है बहुत सारा दोस्त अपडेट करने के बाद भी नहीं आता हो। मैं 3 से 4 स्टेप बताऊँगा और 100% क्लियर हो जाएगा, और आप एक लाइक एक सब्सक्राइब करने पे मजबूर हो जाइएगा, क्योंकि मैं फालतू की बातें नहीं करूँगा। जो करूँगा आपके सामने लाइव करूँगा, और लाइव के बाद मैं बता दूँ कि आपको एक सब्सक्राइब करना ही होगा भाई साहब। ये थोड़ा सा इंस्टॉल होने दीजिएगा, क्योंकि वेट करना ही होगा। और यहाँ पर ओपन का आइकन आना चाहिए, यहाँ पर अपडेट का आइकन नहीं आना चाहिए, क्योंकि फिर से वही प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो देखो करना कुछ नहीं है। अब जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगा ना भाई, आपका प्रॉब्लम भी 80% तक सॉल्व हो जाएगा। 80% क्यों? क्योंकि भाई हो सकता है 20% आपका जो बताऊंगा उसमें भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो वेट करता हूँ। तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल गया, सॉल्व हो चुका है। अब देखता हूँ ऑडियो आता है या नहीं आता। तो अब आपको एक और चीज़ देखना होगा भाई, वॉल्यूम जो है ना आपका बढ़ा हुआ है नहीं बढ़ा हुआ है। आपको वॉल्यूम पे भी देखना होगा, जिससे वॉल्यूम को भी बढ़ा के थोड़ा सा रखना होगा, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ा रहेगा तो ऑडियो आपको देखने को मिल जाएगा। मान लो ये देख रहा हूँ, अब इसमें किसी का भी एक स्टोरी देखना है, उसका मतलब ऑडियो डाला हुआ है नहीं डाला हुआ है, उसको कैसे देखना है मान लीजिए, तो फिर उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो मैं एक यहाँ पर चलाता हूँ। अब ये देखो ये है, इसमें ऑडियो डाला हुआ है तो आपको सुनाई दे रहा होगा। तो इस तरह से आपको ऑडियो सुनाई देने को मिल जाएगा। अब मैं एक स्टेप और बताता हूँ। हो सकता है अपडेट करने के बाद ये आपको नहीं सुनाई देता हो, वॉल्यूम बटन आप टिप दिए हैं फिर भी नहीं आ रहा। तो अब स्टेप मैं आपको बताता हूँ। एक बार लॉग आउट कर दीजिएगा, एक बार लॉग आउट करने के बाद फिर से लॉग इन कीजिएगा, समझे। अगर फिर भी नहीं आ रहा ना, तो भाई मैं आपको लिख के दे देता हूँ। आप एक बार मोबाइल को ना रीस्टार्ट कीजिए, ऑन ऑफ जिससे बोलते हैं ना, एक बार ऑन ऑफ कीजिए और आपका 100% नहीं 1000% आपका यहाँ पर वॉल्यूम आ जाएगा। 100% नहीं 1000% मैं बोल रहा हूँ कि आपका वॉल्यूम आ जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ भाई साहब, क्या होता है कभी बार बग आ जाता है, प्रॉब्लम आ जाता है फेसबुक में, तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है बार बार। तो बड़ी बात नहीं है, एक बार ऑन ऑफ कीजिए और ये आपका 100% के लिए यहाँ से तबाही मचा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। और आप लोग लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि भाई साहब ये बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, छोटी छोटी प्रॉब्लम है। तो आप लोगों को ऐसे ही वीडियो मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। आपको एक बार ऑन ऑफ कर देना है मोबाइल को। जैसे ऑन ऑफ कीजिएगा तो हो सकता है कि आप लोग 3-4 रोज से मोबाइल ऑन ऑफ नहीं किए होंगे, तो इसलिए प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आपका सोल्यूशन भी मिल गया होगा। अगर नहीं मिला है तो एक बार कमेंट में बताइएगा। बाकी टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।